तो ईद मिनी ट्रैक्टर और ट्रक का क्या करोगे? खेत पर से मिट्टी भर कर लाएंगे। और ये जेसीबी क्यों रख रखी है तुमने इसके ऊपर? जेसीबी से मिट्टी भरेंगे। अच्छा, मिट्टी भरोगे? हाँ। चलो फिर लेकर चलते हैं ना बच्चों को। देखो ये मिनी ट्रक को और जेसीबी को बच्चों। चलो फिर लेकर चलो इन्हें फिर। देखो बच्चे, ये खेत पे अपना मिनी ट्रक आ गया है और जेसीबी भी। अभी तो ही देखो मिट्टी भरेंगे। बैक करो। ये देखो मिनी ट्रक को अपने बैग लगा। चलो भाई जेसीबी से मिट्टी भरो बच्चों। भर। ये तुम्हारा खेत है। देखो बच्चों, मिनी ट्रक भर रहे हैं। इतने हम वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं। चलो इतने हम मिनी ट्रैक्टर को लेकर आते हैं। ये देखो मिनी ट्रैक्टर आ गया है। चलो भाई मिनी ट्रैक्टर को मैं पहले भरो, ट्रॉली गिर गई है। चलो मिनी ट्रैक्टर में पहले इतने मिनी ट्रैक्टर भरा जा रहा है बच्चों। हम वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों हम ट्रक को बाद में भरेंगे, पहले मिनी ट्रैक्टर को भर लेते हैं। दोस्तों बस ट्राली भरने वाली है। वीडियो को छोड़ के मत जाना, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें। बच्चों बात बात में हमारा ट्रैक्टर भी भर जाता है। देखो बच्चों, मिनी ट्रक भर गया है। चलो इसे मिनी ट्रक को लेकर चला गया है। देखो तो इतने हम अपने मिनी ट्रक को भरते हैं बच्चों। इतना मिनी ट्रक को भरते हैं बच्चों अपने। लाते हैं अपना मिनी ट्रक लाल वाला। तो ही देखो ये बच्चों मिनी ट्रक लिया है लाल वाला, अपना रेड वाला। चलो पहले मिनी ट्रक को भरते हैं। ये बड़ा वाला ट्रक एकदम नहीं भरेगा। ये देखो बच्चों, अपना मिनी ट्रक लाल वाला भरा जा रहा है पहले। देखो बच्चों, जेसीबी से भर रहे हैं ये। जेसीबी। देखो बच्चों, अपने ट्रक दोनों भर गए हैं। जेसीबी ने अपने दोनों ट्रक भर दिए हैं बच्चों। चलो इन दोनों ट्रकों को लेकर चलेंगे अब मिट्टी लोडने अपने दूसरे खेत में। इसे गड्ढे में लोड कर आते हैं। अपना नीचा हो गया है वो गड्ढा। मिनी ट्रक का फिर और मिनी ट्रैक्टर का रोड बनाएंगे बढ़िया सा। बच्चों मिनी ट्रैक्टर के रोड में जो गड्ढे हो रहे हैं उनको पाट देंगे हम और अच्छे से बनाएंगे अपने मिनी ट्रक के लिए और मिनी ट्रैक्टर के लिए रोड बढ़िया सा रोड बनाएंगे बच्चों। देखो अपना मिनी ट्रक आ गया है। ये देखो अपना लाल वाला ट्रक।
ये देखो बच्चों अपना सोनाली का ट्रैक्टर। चलो पहले लेकर चलते हैं, इसे लोड कर आते हैं। देखो बच्चों पुल, अपने पुल पे को देखो अपना मिनी ट्रैक्टर चढ़ गया है और मिनी ट्रैक्टर पहुंच गया बच्चों देखो अपने जहां हम रोड बनाएंगे मिनी ट्रैक्टर का, मिनी डंपर का। तो बच्चों इस पुल पे को देखो अपना मिनी ट्रैक्टर चढ़ गया लाल वाला, अब अपना बड़ा वाला ट्रक भी चढ़ गया बच्चों। यहाँ बनाएंगे हम बच्चों देखो अपने मिनी ट्रक के लिए रोड एक बढ़िया सा, और फिर दौड़ाएंगे अपने मिनी ट्रैक्टर और मिनी ट्रक को बच्चों। को डंपर पलट रहे हैं मट्टी, पलट गई है बच्चों देखो। अब लाल वाले अपने ट्रक में से पलटते हैं। पूरा की बढ़ दे, ट्रैक्टर की बढ़ दे। सही है। देखो बच्चों पलट गई अपनी मिनी ट्रक लाल वाले में से मिट्टी। अब लाते हैं अपने मिनी ट्रैक्टर को बच्चों। देखो ये मिनी ट्रैक्टर में से भी पलट गई है। चलो बच्चों अब ये मिनी ट्रैक्टर डंपर को धोकर लाते हैं, क्योंकि इन्होंने इनसे हमने काम किया था तो ये गंदे हो गए बच्चों। चलो भाई अपना मिनी ट्रक को रख लेते हैं अपने लाल बड़े वाले ट्रक। चलो भाई मिनी ट्रैक्टर को भी लेकर आओ दोनों को। इतना हम रोड बना लेंगे बच्चों, फिर मिनी ट्रैक्टर को दौड़ाएंगे, धुलो अपने बड़ी धोकर रोड पे दौड़ा कर देखेंगे बच्चों ने। ये देखो बच्चों अपने चारों दोनों मिनी ट्रैक्टर सोनालिका और जॉन डियर और अपना लाल वाला ट्रक डंपर और पीला वाला डंपर येलो वाला, इन चारों को धोते हैं बच्चों अच्छे से रगड़ रगड़ के शैम्पू से। चलो बच्चों ये डंपर आ गए हैं देखो। चलो इन्हें अब नल स्टार्ट करके आते हैं देखो, धोने के लिए नल चालू कर आते हैं। चलो भाई पाइप लगाओ। देखो बच्चों ये पाइप लग गया है और चलो भाई से पाइप लग चुका है देखो बच्चों। चलो बच्चों पाइप लग चुका है देखो, अब स्टार्ट कर दो। चालू कर दिया है देखो बच्चों। कि हम अपने मिनी ट्रैक्टर को धो रहे हैं। हम अपने मिनी ट्रैक्टर को धो रहे हैं। हमारा मिनी ट्रैक्टर धुलने ही वाला है। देखो बच्चे हम मिनी ट्रैक्टर धो रहे हैं। पीछे लिया ट्रॉली है, एक ट्रॉली है, वो ट्रैक्टर है। दूसरा धो। ये वाला ट्रैक्टर धुल गया। अब दूसरे ट्रैक्टर पीछे लगाते हैं। अब हम दूसरा मिनी ट्रैक्टर धो रहे हैं। दोस्तों हमने दूसरा मिनी ट्रैक्टर धो दिया, ये भी धुल गया। अब हम अपना लाल वाला ट्रक धोते हैं। धो रहे हैं। हमने मिनी ट्रक धो दिया। हम बच्चों हम लाल वाला ट्रक धो रहे हैं। दूसरा मिनी ट्रक धो रहे हैं। ये भी धुल गया। बच्चों हमारे सारे खिलौने धुल गए हैं, अब लेकर चलते हैं।
सुखाएंगे और इन पे कपड़ा मारेंगे। फिर हम बच्चों को गिफ्ट कर देंगे जो लाइक सब्सक्राइब करेगा चैनल को। चलो इन्हें लेकर चलते हैं, कपड़ा मारेंगे आप। बच्चों इन खिलौनों को कहाँ को लेकर जा रहे हो तुम? कपड़ा मारने, सुखाएंगे। आ गए देखो ये खिलौने बच्चों, चलो इन्हें रख दो। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।